बारिश आने वाली है, हवा बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई है। तो कह रहे थे बच्चे कि हम जो है ना नहाते हैं, ठीक है, तो आप भी हमारे साथ नहाओ। मैंने कहा चलो ठीक है, मैं भी आप लोगों के साथ नहा लूँ। चलो बच्चों की शरारतें देखते हैं तब तक, जब तक बारिश नहीं आती। क्या कर रही हो सनारा? मजा आ रहा है? फुल काले बादल, लाइक फुल काली घटाएं छाई हुई हैं गाइस। हेलो करो। वाओ। ये देखें गाइस। ओह अच्छा जी, सनारा भी कर लेती है। वाह वाह जी वाह। आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया था? हेलो, आप इधर आ गए। नुमाना आप भी इधर आओ, इधर आओ, इधर इधर इधर। सबसे आपने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया था? ज़नारा आपने भी? गाइस सबने किया, आप लोग भी सब्सक्राइब करते हैं। देखिए छोटे बच्चे ने सब्सक्राइब किया मेरा चैनल। चले आप लोग भी जल्दी से करें। चलो आप लोग खेल लो इतनी देर, तो मैं पापा की बात सुन के आता हूँ, ठीक है? हाँ जी। ओह बारिश का पानी। इफ्राइम का नेवला रूप बाहर आ रहा है। नेवला नहीं, नेवला। आ रहा हूँ, नहाओ आप। पानी इधर होना ही नहीं इकट्ठा। ओए इतनी तेज बारिश। हाँ सही है। बारिश बहुत तेज है। इधर आ जाओ, बारिश बहुत तेज है। आ जाओ इफ्राइम, इधर आ जाओ, बारिश बहुत तेज है, और ना जाना। अच्छा चलो। ये ले जी, मैं भी आ गया हूँ। अब सही है। वाओ बहुत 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 मजा आ रहा है यार। क्या हुआ? नहीं पड़ना पानी। नहीं करो, मैं नीचे जाने लगा। वो उधर देखो ना, ऊपर वो देखो, रेनबो कितना बड़ा हो गया है। ये देखो कितने प्यारे कलर हैं इसके, है ना? हाँ दो रेनबो हैं। हाँ वो देखो दो रेनबो हैं, एक नीचे एक ऊपर है। ये देखो एक ये है हल्का सा, और ये डार्क। हाँ ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। चलो सारे बच्चे वाइपर लगाओ। इससे ना आना, इससे भी साइड पे ना आना करो। आवाज चलो ठीक है, लगाओ ना वाइपर, मैं देखता हूँ कौन अच्छा लगाता है। चलो इफ्राइम, चलो चलो चलो। सही से वाइपर लगाओ, ऐसे वाइपर लगाते हैं। वो देखो नुमान सही लगा रहा है, वो देखो। हाँ आप भी लगाओ। चलो ज़नारा इधर आओ।
चलो जी, सारे बच्चे बाय बाय कर दो। बाय बाय। मेरा तो बच्चों ने बुरा हाल कर दिया नहला नहला के, देख सकते हैं आप। ऊपर से यार माशाल्लाह ये जो सीन है ये देखे, पता नहीं क्यों मेरा दिल कर रहा है बार बार इसे देखूं। क्या फिर क्या कहते हैं, नेचर तो नेचर ही होती है ना, अल्लाह की कुदरत है माशाल्लाह। बहुत मतलब बहुत हसीन जो है ना नज़ारे हैं। और ये रेनबो भी आप देख सकते हैं, ये देखें रेनबो, माय गॉड बहुत प्यारा है। हाँ वो देखो। चले जी, खैर ये सब तो होते ही रहेगा। मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़, ख्याल रखिएगा, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें।